बाद में डब करूँगी। ऊपर दे दे बेटा। लेट्स गो। जस्ट हम पहुंच गए। हाय कर दो, हाय कर दो। हेलो, से हाय। इनके बच्चों ने तो फुर्ती कर ली। से हाय रंजिता। तो भाभी मुझे ढंग से दिखाओ। हेलो, मेरी बेटी ने ना गरमट है बाबा। बहुत ही ठंडा है यार। वाह, पता क्या उस दिन मैं मतलब रास्ता क्यों बोला उस बंदे ने हमें, हम तो यहाँ से लाए, मतलब समझो आप ऊपर से नीचे सबने खाई मैगी। ले ना ज़्यादा
फाइनली सारे पहुंच गए। दिव्या हाय। ओके बाय बाय। बुबू कैसे लगे बेटा आपको? थकान? देखो गाइस घड़ी पे बज रहे भी 9:30 और अभी इनको जाना है देहरादून जाना है इनको। तो अभी तो हम पौंटे साही पहुंचे हैं। चलो अब चाय बनाते हैं। वो तो कट जाएगी ना, चाय तो है वो तो कट स्टार्टिंग। कट जाते हैं ना पर लो जी। फिर भी काटने की स्पीड करना कितना चलो फिनिश। चाय पी ली हमने। थैंक यू फॉर चाय।